ہوں انشاءاللہ، آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ویسے ویسے نسخے بتایا ہوں، میرے فون نمبر پہ فون کرو، آپ کو بتاتے، علاج سکھا کے دیتے۔ 7795414139 8197041411 9900666495 یہ نمبرز پہ فون کر کے آپ لوگ گھر پہ بیٹھ کے علاج کر لے سکتے ہیں انشاءاللہ۔ جب آپ لوگ میرے پاس آتے، میرے کو اندازہ ہے آپ ہزاروں کلومیٹر دور سے بہت بڑے امیدیں لے کر آتے ہیں آپ میرے پاس، ڈاکٹر ہاتھ اٹھا دیے، نہیں ہوتا علاج، لا علاج بیماری ہے، یعنی آپریشن کرنا، سرجری کرنا، کیمو کرنا، لیکن گارنٹی نہیں ہے، جینے کا بھروسہ نہیں ہے، ایسا آپ کو سنا کے آپ چھوٹی بیماری لے کر جا کے بڑی کر لے کے اب وہ ختم کرنے کے نیت سے آتے۔ اسی لیے میرا بھی کام ہے آپ کو ایک ایسی چیز دینا جس میں اللہ تعالیٰ اس چیز میں آپ کے لیے شفا رکھ دے انشاءاللہ۔ گھر میں جو کچن میں آئٹم آئیں وہ چیزوں سے آپ شفا ہو سکتے، اللہ ویسی شفا رکھا کھان پان میں، گھر پہ بیٹھ کے کر لو، گھر پہ بیٹھ کے کر لو کہتے۔ جب میرے پاس آپ آتے ہیں اتنی امیداں لے کر، تو میرا فرض رہتا آپ کو ایک اچھی چیز دوں، لیکن وہ چیز میں بھی اللہ شفا رکھنا آپ کے لیے، وہ چیز میں بھی اللہ آپ کو شفا دینا، تو انشاءاللہ آپ کو میرے باتوں کے اوپر عمل کرنا پڑتا۔ میں کیا بات بتا رہا ہوں، یہ تجربے سے بتا رہا ہوں، دنیا کی کتنی بھی اچھی چیز لا کے دو آپ کو، وہ تب بھی آپ کے اوپر اثر کریں گی جب اللہ چاہیں گا۔ جب ایک بندہ بیمار ہو جاتا تو ضروری ہے انہیں اللہ سے کنیکٹ میں آ جانا امیڈیٹلی انشاءاللہ، غیب سے شفا ہوتی ہے انشاءاللہ، ایک گلاس پانی میں بھی اللہ شفا رکھ دیتے آپ کے لیے، سمجھ رہے ہیں آپ میری بات، زہار بھی آپ کے لیے دوا بن جاتی۔ اذان ہو رہی انشاءاللہ، ابھی میرے پاس ماشاءاللہ سے دو لوگ آئے ہوئے ہیں جن کو ڈاکٹر جو ہے ہاتھ اٹھا دیے تھے، نہیں جیتے بول کے، آج اتنے ماشاءاللہ سے صحت مند ہیں ان لوگ، بتا نہیں سکتے کہ وہ لوگ بیمار ہیں الحمدللہ۔ یعنی ذرا کوآپریٹ کر لو انشاءاللہ، آنے والے دنوں میں باجو کی بھی جگہ لے رہا ہوں، بولے تو رینٹ پہ لے رہا ہوں، خرید لے رہا ہوں، بول کر نہ سمجھو، وہ ایک بدنام کر رہے لوگ، ہاں بنگلہ لے لے رہے، ہاں یہ لے لے رہے، ہاں یہ لے لے رہے، اللہ اکبر، کتنی محنت کر رہا ہوں دن اور رات میں آپ لوگوں کے پیچھے، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے، سمجھ رہی نا آپ میری بات، بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، میرا اللہ جانتا، جیسے چپ چپ یہ لائن میں بڑے بڑے ڈاکٹروں کو نہیں ٹرتے، ہر دن اسپیشلسٹ ورلڈ کے ٹاپ ڈاکٹرز بھی آگے ٹھہرے ہوئے رہتے ہیں، سیریسلی بتا رہا ہوں، سرجنس آگے ٹھہرے ہوئے رہتے ہیں، جو وہاں نو پرابلم، اگر نہیں ہو رہا تو چیئروں میں بھی جا کے بیٹھ سکتے ہیں، نو پرابلم، السلام علیکم و رحمۃ اللہ، کہاں سے ہم آپ؟ گڈ بلا پور سے، ہمارے ماما کا گاؤں ہے وہ، کیا تکلیف کیا تھی آپ کو بولا؟ مجھے نیمونیا پریگنینسی میں ہو کر تھا، تو ڈاکٹر بول کو نہیں تھے، معلوم مت نہیں ہوا تھا، ٹھنڈ بخار آتی تھی، تو خالی جاتا میڈیشن میں ایڈمیشن کر لینا، ایڈمن کر لینا، بلڈ چیک اپ کرنا، کیا بھی نہیں کر کے بول کو یہ کرنا، بس ایسا 3 مہینے لگاتار ایسا دکھاتے گئے، تو کھل
बिल्कुल सीरियस हो गए। खाने का पानी कुछ भी नहीं चलता था, क्या रिपोर्ट नॉर्मल है, बीमारी क्या करने का नहीं मालूम हो रहा। ऐसा दूसरे अस्पताल को ले जो, ये अस्पताल से वो अस्पताल, वो अस्पताल से वो अस्पताल करके बोला। मास्ता ऐसा MS रामाया उधर लेको, जब ICU में एडमिट करे उधर भी सारा, ये दुनिया को कितने बीमारियां वो सारे का सारा टेस्ट किया मेरे को, कैंसर से पकड़ के गली से गली बीमारी का भी टेस्ट किया, सारा रिपोर्ट नॉर्मल आया तो भी वो नहीं, हमने क्या भी नहीं मालूम हो रहा। कितने पैसे खर्च हुए था पूरा करने? 31-40 लाख तक खर्च हुआ अमाउंट। बच्चे एक तरफ थे, मैं एक तरफ थी, तो नहीं होता बचाने के वास्ते, नहीं होता रात रात तो क्या करते, पूरे बाहर रहते थे वो, रात में क्या करते वो करते थे, मशीन में लेको जाको डालना, ब्लड करना, ये करो वो करो करके बहुत टॉर्चर कर डाले थे, पूरे बाल कतर के सुइया सब कुछ छुपा दिया था, ये पूरा कैनोला डाल दिए थे, कुछ भी बॉडी में रिस्पॉन्सेस नहीं था, यहाँ से इतने कुछ था सो। रमजान में झूठ बोल के कौन कैसा चाह तुम्हारा एड्रेस दिया करते है सब लाल को, झूठ बोल के एड्रेस दिए मतलब नहीं, हॉस्पिटल में झूठ बोल के डिस्चार्ज करके बुला लेके आए। ऐसा बच्चों को प्रॉब्लम है करके यहाँ पे बुलाने खाने के लिए, पर यहाँ नहीं देख रहे कौन भी काम तो नहीं है करके बोले, अल्लाह के ऊपर भरोसा दल को जिंगे चलो को कहने में इंशाल्लाह। क्या था बड़े डॉक्टर थे ना आपके भाई, उन्होंने रिजल्ट उन्होंने आके देखे, उन्होंने मेडिसिन लिखो दिया, लेके खाइयो से 3 दिन को अल्लाह वजह से उठी, पेट भर को खाना थी, मेरे बच्चे के वास्ते रमजान में मेरा बच्चा रोजा था, मेरे बच्चे के नहीं कल को देती थी तो मेरे बच्चे को रोजे को इफ्तार को जोड़ को दे सकती ताकत, अल्लाह मेरा मलिक मेरे हाथ आप में दिया। छोटे छोटे बच्चे थे, मेरा बच्चे तो अलग घूमे छोड़ा लेते, मेरी अम्मी नहीं जीती कि नहीं किए मेरे बच्चे बल्ला कर, वो लास्ट को उन्होंने परसों तलक भी हुए खाली ये को जैसे मेरे बच्चे तलक भी यहाँ काको तुम ना मिलने को गए सो, हमारे अम्मी को ये करे जिए करने का पूरे जने हाथ उठा दे हॉस्पिटल में जो वो हिसाब को रखे थे पेपर टू बन दल के इंशाल्लाह मैं ऐसा फिर रही हूँ खा रही हूँ पी रही हूँ अच्छे से अच्छे खुशी से मेरे बच्चों के साथ हंसले खेले को मैं भी मेरे बच्चे मेरे शोहर आराम से अभी क्या भी तकलीफ नहीं है, अभी तकलीफ नहीं है, सुस्त परेशानी थी वो आपको 2 महीने कंटिन्यू हुआ बीच तो वो भी क्लियर हो जाती है मेरी परेशानी। अभी चल रहे फिर रहे चल रहे हम फिर मेरे घर का काम के वास्ते काम वाले आते थे, अब काम वाले नहीं आ रहे, मैं खुद कर ले रही हूँ काम मेरा। माशाल्लाह खाना नाश्ता अच्छे दिल से बता रहे, सच्चे दिल से नहीं अल्लाह का वास्ते रखो बोले, नहीं अल्लाह एक फरिश्ता बना को मेरे वास्ते शाम तक मुझे जरिया बना को, मैं जीते करने की उम्मीद नहीं थी मेरे दिल में नहीं थी, सबको थाएंगा मैं जीतूंगा को मेरे दिल में नहीं थी, मुझे मार डालते को गारंटी बोल रखी थी, मेरे शोहर को तलुक भी बोली थी आप मेरे को मार डालते हैं कितना पैसा खर्चा करते तो भी मेरे को मार डालते हैं आप करके बोली थी मैं। तो इधर लेके आके वो अभी बोलते हैं मैं मारने वाला था तुझे आज तक लेकर के मैं बचाता ना था करके बोल के अब बोले नहीं सारे घर का काम। वेट कितना लॉस हुआ था आपका? मेरा 70 किलो थी, 20 किलो बनाए थे मेरे को, 20 किलो से जैसे दवा लेके जाके पी के खाना अब हर एक बार से फिरना चलना करके खा पी के अब फिर 50 किलो तक आको अल्हम्दुलिल्लाह, 5 महीने से 50 kg हो गो चलो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए इनकी कहानी कुछ भी नहीं और भी अलग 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 आपके कहानी अलग अलग है, अंदाजा है मेरे, समझ रहे ना मेरी बात आप? हाँ तो अल्लाह उनकी कैसी आवाज सुना, उनकी कौन सी तकलीफ अल्लाह ताला सुना है नहीं, तो अल्लाह सुना तो ही जी आपके मसले हल होते हैं इंशाल्लाह। इसीलिए मैं हमेशा अल्लाह का नाम इसीलिए लेता हूँ कि बिना अल्लाह की मदद के ये शिफा होना हेली इम्पॉसिबल है, कोई नहीं सकता, ये नामुमकिन चीजा है नहीं। 30 किलो वापस से उन्होंने वेट गेन कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह, जिनको पूरा नाउम्मीद हो गए थे अब जबरदस्त माशाल्लाह से शिफाया होके हैं, उन्होंने पलट के गए नहीं अब हॉस्पिटल को अल्हम्दुलिल्लाह है नहीं।
घर पे बैठ के शिफा हो गए, आधा इलाज हमें पता है, आधा इलाज घर पे बैठ के कर ले रहे। अब अगले महीने दो तीन महीने बाद सीख लेते इंशाल्लाह, अब उन खुद डॉक्टर को पीछे छोड़ देंगे, वैसा सीख लिए इलाज करना अल्हम्दुलिल्लाह। समझ रहे हैं आप मेरी बात? अच्छी चीजों को आप अपनाएंगे, बुरी चीजों को आप दूर करेंगे, तो डेफिनेटली आपकी जिंदगी में खुशहाली आएंगी, सेहत आएंगे इंशाल्लाह। नहीं तो सेहत गवा लेंगे तो यकीन मानो हर रिश्ते के लिए मोहताज हो जाते, कोई रिश्ता भी आपको साथ नहीं देता जब आप बीमार हो जाएंगे। सेहतमंद रहे तो कोई भी आके नहीं पूछ रहा मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, कोई अल्लाह के बंदे आके गिलास पानी दे तो शुक्र अदा करता हूँ, नहीं तो 10 बार बोलना पड़ता पानी दे गिलास। समझ रहे हैं आप मेरी बात? तो घटमुट रहे तो आपको कोई भी नहीं पूछता, जब आप बीमार हो जाएंगे तो मुझे अंदाजा है आप एक एक खतरे के लिए भी आप क्या तरसते होंगे बोल के। इसीलिए मैं दिन और रात आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ। सामने ये लाइव वीडियो आप देखते होंगे, 1% बता रहा हूँ, यकीन मानो जितना मैं बैकग्राउंड में काम करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए दवाइयाँ बनाना, दवा समझाने की जगह जाता हूँ, डॉक्टर्स दवा लिखने की जगह जाके बैठ के देखता हूँ, ये पूरे मेरे डॉक्टरों की मेहनत है अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ तक आके जो पहुंचे मेरे डॉक्टर्स, पूरा उनके कॉलेज में जो पढ़ाए वो सब हटा के साइड में रख दिया, लगा बोल दिया ना इंजेक्शन ना गोली ना कैंची, खतना करने के टाइम पे किस लेना सो कैंची, बाकी के टाइम पे खाली पत्ते फूला, ये चीजों से ही लोगों को शिफा करना बोल के हाथ में से कैंची निकाल के पत्ते थमा दिया अल्हम्दुलिल्लाह। समझ रही? अब पूरे डॉक्टर्स अल्हम्दुलिल्लाह बैठ के खुशी से आपकी खिदमत कर रहे हैं, आप उनकी कदर करो, आप उनको मसले बता के मेरे पास आते, यानी तो पूरे डॉक्टर्स जो है आपको देख के ही भेजते, आप उनको भी जरा रहना ना तो यहाँ देख रहे बोल के, तो फाइनल मेरी एक नजर आपको रहती इंशाल्लाह, एक बार आपके ऊपर नजर पड़ गई तो इंशाल्लाह काफी है, बस आपकी तकलीफ को पहचान ले तो इंशाल्लाह, ठीक है ना। आइए मेरे भाई से बात करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से हम? पार्टी नगर। आपके वालदा है ना? हाँ, इनके वालदा को भी बहुत तकलीफ थी अल्हम्दुलिल्लाह, शिफाया भाई। कहाँ से हम? बेंगलोर आटी नगर से। मैं अम्मी को 2 साल से लंग कैंसर था, 2 साल से इलाज करा लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, 2 साल से क्या भी नहीं था, उसके बाद और हमें पेट स्कैन कराए, पेट स्कैन कराने के बाद और कैंसर आ गया घर को बोले, बाद में और रेडिएशन क्या ये कीमो 12 साइकल्स कीमो दिए, बाद में रेडिएशन 2 बार दिलाए, बाद में फिर भी तकलीफ दूर नहीं हुई, पेट स्कैन कराए ईद के बाद, बकरीद के बाद और प्रॉब्लम और स्टार्ट हुई, बाद में डॉक्टर बोले बहुत जगह फैल गए, बोन में भी आ गए, ब्रेन में भी आ गए, अब लंग कहने था ब्रेन के पास चलेगा घर को बोले, बाद में डॉक्टर बोले नको तुम ले को चले जाओ क्या भी, मगर 2 लाख रुपए होता करके बोले इंजेक्शन के लिए महीने में, मगर गारंटी नहीं 10-20% दे सकती घर को बोले, बाद में फिर हमें भी आईसीयू में डालो बोले, मगर उस दिन उनको बहुत सीरियस हो गए थे, निमांस को डाले गए थे, बाद में फिक्स हो रहा था इनको, बाद में स्ट्रोक के जैसा हो रहा था, सब प्रॉब्लम होने को था इनको, बाद में आईसीयू में भी रखे कुछ फायदा नहीं, बाद में और जनरल वार्ड में डाले, बाद में और हमें घर को बुला लेको आ गए, बाद में बुला को ये दवा लेको गए थे, बाद में ये दवा स्टार्ट करे अल्हम्दुलिल्लाह। अब शुरू में जब आप दवा शुरू कर रहे हैं तो क्या तकलीफ हो रही थी उनको? उनको वॉमिट हो रही थी, सुस्ता की, मगर बेचैनी ऐसे होले होले थी उनको, मगर उन्हों दवा पी थी उनको ये के नहीं था, अब अल्हम्दुलिल्लाह दवा सब पी रही, अभी दवा लगी लगे अल्हम्दुलिल्लाह को है अल्हम्दुलिल्लाह, अब जरा स्टेबल है, उठ को बैठे हमारे साथ खाना सब खा रही, पहले तो भी गंजी जाती थी उठ के नहीं बैठते थे, सिर में दर्द ऐसा होता था उनको जैसे यहाँ से दर्द होता, पीछे से दर्द होता तो दिमाग को मारता उनको, दिमाग को मारे क्या होता फिक्स ऐसा स्ट्रोक के जैसा होता था, अब अल्हम्दुलिल्लाह स्टेबल है, अब रोज और ये 3रा विजिट आपको इधर अल्हम्दुलिल्लाह, अब अच्छा होता है इंशाल्लाह। क्या फर्क क्या है आपको बोलो, पहले से आपको फर्क क्या? सुस्ता की है जरा। पहले क्या तकलीफ थी आपको? उठने बैठने आ रहा था? उठने बैठने नहीं हो रहा था, अभी उठ रही बैठ रही बैठ रही हूँ, खा रही पी रही सब्जी कर रही हूँ, जरा सुस्ता की है, सुस्ता की है, जरा फसली में दर्द है, इधर गर्दन में दर्द है, सब बोलते हूँ जरा ये
सारे दर्दा बीमारियां सभी इंशाल्लाह अब मैं बोलता हूँ क्या सुन लो अमल कर लो। देखो अगोनो जब दवा शुरू करे ना शुरू में उनको तकलीफा और ज्यादा बढ़ गए क्या माँ उनको जो है वॉमिटिंग होना शुरू हुआ, हाथ पैर कांपना शुरू हुए और जो है दर्द ज्यादा होना शुरू हुआ दवा शुरू करने के बाद मेरी। समझ रहे हैं आप मेरी बात, इम्पोर्टेंट है ये पॉइंट। ये लाइव वीडियो इसीलिए मैं खास आया ताकि आप लोगों को पता चले। आप लोग जब भी मेरे पास दवा लेने आते आप ये जो बड़े बड़े मसले लेकर आते डॉक्टर हाथ उठा दिए पैर उठा दिए चले जाओ है नी, तो उनको तकलीफ बढ़ गई तो उन्होंने वापस से हॉस्पिटल ले गए तो डॉक्टर क्या बोले नहीं होता इनको दिन भरोसा नहीं लेकर चले जाओ। अब उनके पास दूसरा रास्ता है इसलिए उन्होंने क्या करे ये दवाएं शुरू करे क्या तभी होते बोलते तब जाके उनको शिफा हुआ। उठ के बैठना शुरू करे खाना शुरू करे पीना शुरू करे तकलीफ हो रही बोल को हार मान जाते तो। समझ रहे हैं आप मेरी बात, जब भी आप दवाएं मेरे ये शुरू करते देखो आप एक स्कूल में 100 बच्चे पढ़ रहे हैं 100 के 100 भी पास नहीं होते 70-80-90 पास होते है नी, 90 पास होते तो स्कूल सबसे टॉप लेवल पे जाती है नी। आप डॉक्टर आपको 90% गारंटी नहीं देता 10% गारंटी देता लेकिन अल्लाह आपको यहाँ 100% गारंटी दे रहे। लेकिन क्या यकीन कर भरोसा रख और अल्लाह से मोहब्बत कर। समझ रहे हैं आप मेरी बात, यहाँ पे क्या हुआ उनको तकलीफ बढ़ी तो उनके पास दूसरा रास्ता नहीं था डॉक्टर्स नहीं थे दवाएं नहीं थे तो उन्होंने क्या करे वही दवा शुरू करे जो मैं बोला। जब भी आप एक शिफा की बोतल लो जब भी आप ये दवाएं शुरू करते तो आपको अंदर तकलीफा सबको नहीं 100 में से एक 10-15 लोगों को ये तकलीफ बढ़ती। किसी को सोराइसिस बढ़ के आता किसी को जो है दर्दा बढ़ते किसी को वॉमिटिंग होती किसी को जो है घबराहट होती ये बीमारियां रास्ता ढूंढते से निकलने के वास्ते। समझ रही हैं आप मेरी बात, ये शिफा के बॉटल में अल्लाह इतनी शिफा रखा किसी किसी को क्या होता कि क्या है कि क्या दाल को दे रही कि क्या है अल्लाह की कसम इसमें ऐसी चीजा मिला के अल्हम्दुलिल्लाह आपकी हर बीमारी के लिए शिफा है आपकी हर बड़ी से बड़ी बीमारी के लिए शिफा है। ये रास्ते ढूंढता बीमारियों को निकालने किसी किसी को लूज मोशन होते पेट में खजाना रखना क्या करते गंदगी निकलने दो मोशन हो रहे डर को क्या नहीं करते। मैं इसमें मोशन की दवा नहीं डाला आपकी मैदे की गर्मी किसी किसी को पसीना आता तो हिम्मत करके आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी बीमारी जड़ से खत्म होती इंशाल्लाह। समझ रहे हैं आप मेरी बात, कोई भी चीज आसानी से नहीं मिलती कोई भी चीज आसानी से नहीं मिलती अगर अल्लाह मौत रिखा तो जाना ही चाहे। समझ रहे हैं आप मेरी बात, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। ये बीमारी से शिफा कैसा हो ना इसकी समझदारी इंसान के दिमाग में है और अल्लाह को मनाने के शिफा को हासिल करना ये बंदे का काम है। सेहत अल्लाह बंदे के हाथ में दिया अच्छी चीज का शिफा हो गंदी चीज का बीमार हो। समझ रहे हैं आप मेरी बात, में कितना भी बोलो कितना भी बोलो कितना भी समझाओ आपके दिल में क्या आता वही करते हम बड़ी मुश्किल से देख लेते अमल करेंगे बोल के जाते घर से घर को जाते फिर वही हले करते हले कपड़ा हले बाटली के जैसा वही पुरानी जिंदगी वो सिगरेटा वो बीड़िया वो तंबाकू वो जर्दा वो शराब वो मारम पीटी वो गाली गलोच वो चुगली न नमाज न पयाम न अल्लाह न रसूल न शरीयत कुछ भी नहीं सब कुछ छोड़ के ऐसा अंधे बन को जीते बीमारी आती नहीं आती बीमारी बढ़ती नहीं बढ़ती है नहीं तो यकीन मानो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसे नहीं हर 10-10 मिनट को आते रहते बोलते रहते लोग मुझे अल्हम्दुलिल्लाह एक के पीछे एक दोनों एक साथ में लिखे बोलते लाइन बिठा लिया मैं तो भेजा दे रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह जाओ जाओ खाके शिफा हो जाओ खाके शिफा हो जाओ। दिमाग से आपके सवाल निकाल दो टेंशन निकाल दो सोचना निकाल दो यानी क्या होता कि क्या है कि मंजे चाहिए कई कुआई मंजे ऐसा रहने में वैसा हुआ हूंगा ये ऐसा कई कुआ है वो वैसा कई कुआ है इन्हें ऐसा